तो दोस्तों अगर आप सभी एक वीडियो क्रिएटर हैं तो ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए, क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में आप सभी को बताने वाले हैं कि नो कॉपीराइट फनी क्लिप्स कहां से डाउनलोड करें। जैसा कि दोस्तों इसके पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसपे कि काफ़ी अच्छा आप सभी का प्यार आया, 1 लाख व्यूज आया है। उसी वीडियो में काफ़ी ज़्यादा ये कमेंट आ रहा है कि भाई हमें लिंक शेयर करो, यानी कि जो वेबसाइट है उसका लिंक शेयर करो, यानी कि नया कोई तरीका बताओ जिससे कि हम मल्टीपल जो है फनी क्लिप्स को डाउनलोड करके अपने वीडियोज में यूज कर सकते हैं। तो ये वीडियो किस प्रकार की वीडियोज में यूज की जाती है, जैसे कि आपका फनी रिलेटेड कुछ भी कंटेंट है तो कुछ इस प्रकार का साउंड इफेक्ट या फिर कुछ इस प्रकार का साउंड इफेक्ट आप अपने वीडियोज में लगाना चाहते हैं जिससे कि आपका वीडियोज और ज़्यादा बेहतरीन हो और आपकी वीडियोज पे वॉच टाइम मिले और आपकी वीडियोज वायरल हो। तो कैसे आपको डाउनलोड करना है इस वीडियो में 2 तरीके बताने वाला हूं जहां पर आप मल्टीपल जो है फनी क्लिप्स को डाउनलोड कर सकते हैं। तो कैसे डाउनलोड करना है यहाँ पर मैं अपने मोबाइल फ़ोन पे बता रहा हूं, अपने लैपटॉप और पीसी में भी यूज कर सकते हैं और आपको कुछ नो कॉपीराइट म्यूजिक के बारे में भी बात करेंगे इस वीडियो में। तो यहाँ पर सिंपली आपको मोबाइल फ़ोन का स्क्रीन यहाँ पर आप सभी को देखने को मिल रहा है। तो इसे डाउनलोड करने के लिए सबसे पहला तरीका आप लोग समझ लीजिए, इसके बाद दूसरे तरीके के बारे में बात करेंगे। तो पहला तरीका यह है, गूगल क्रोम पे आप जाइए। गूगल क्रोम पे जैसे ही जाएंगे तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार का मेन इंटरफेस ओपन हो जाता है। तो यहाँ पर आपको टाइप क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा सर्च वाला आइकन। तो आपको यहाँ पर टाइप करना है studio.youtube.com। यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं studio.youtube.com, यहाँ पर आप सभी को दिख रहा होगा। तो आपको सिंपली studio.youtube.com को जैसे ही सर्च करेंगे इसके बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आप सभी को देखने को मिल जाएगा। जैसे ही studio.youtube.com सर्च करेंगे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अगर आपका इस प्रकार का इंटरफेस दिख रहा है तो सिंपली आप 3 डॉट पे क्लिक करिए, यहाँ पर डेस्कटॉप साइट पे जाइए। जैसे ही डेस्कटॉप साइट पे जाएंगे इसके बाद यहाँ पर जूम आउट करेंगे, यहाँ पर आपको दिखा दें, ऐसे ही जूम आउट करेंगे तो यहाँ पर आपको दिख जाएगा ये स्टूडियो बना हुआ दिख जाएगा आइकन, यहाँ पर स्टूडियो लिखा हुआ है। इसके बाद यहाँ पर 3 लाइन बना हुआ दिख रहा है, यहाँ पर 3 लाइन। तो सिंपली यहाँ पर 3 लाइन पे जैसे क्लिक करेंगे इसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर जैसे ही 3 लाइन पे क्लिक करते हैं या फिर आइकन भी आपको दिख जाएगा। तो ये जो म्यूजिक का आइकन दिख रहा है यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं, ये जो म्यूजिक का आइकन दिख रहा है इसी पे आपको क्लिक करना है। तो चलिए म्यूजिक वाले ऑप्शन पे मैं क्लिक कर देता हूँ, ऑडियो लाइब्रेरी जिसे कहते हैं। तो ऑडियो लाइब्रेरी वाले ऑप्शन पे जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ढेर सारे ऑडियो मिल जाएंगे, ऑडियो जो कि नो कॉपीराइट ऑडियो हैं जिससे आप यूज कर सकते हैं अपने वीडियोज़ पे। अब बोलेंगे साउंड इफेक्ट कहाँ पर मिलेगा, बगल में ही आपको साउंड इफेक्ट का ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं। तो सिंपली साउंड इफेक्ट वाले ऑप्शन पे जाइए। इसके बाद यहाँ पर आप जो भी सर्च कर सकते हैं, जैसे फनी साउंड चाहिए या फिर लाफिंग साउंड चाहिए, जो भी चाहिए तो यहाँ से आप ले सकते हैं और इसमें ढेर सारे साउंड इफेक्ट आपको देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं कोई 6 सेकंड का है, यहाँ पर आपको कोई प्ले करके मैं दिखा देता हूँ और डाउनलोड करके भी दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर सिंपली इस तरीके से यहाँ पर देख रहे हैं प्ले हो चुका है। तो इस प्रकार से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के लिए इस तरफ स्क्रॉल करना होगा और डाउनलोड बटन यहाँ पर मिल जाएगा, सिंपली इसे डाउनलोड कर सकते हैं। और ये म्यूजिक कब रिलीज हुआ था इसके बारे में भी जान सकते हैं, ये सब चीज़ें यहाँ पर देख सकते हैं। सिंपली अगर आपको कोई भी सर्च करना है तो यहाँ पर सिंपली सर्च भी कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए आपको सर्च करना है फ़नी, तो सिंपली फ़नी सर्च कर दीजिए। इस बार फ़नी रिलेटेड इसमें रहेगा तो फ़नी रिलेटेड आपको देखने को मिल जाएगा। इसी तरीके से यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, जो भी फ़नी रिलेटेड म्यूजिक चाहिए या फिर जो भी चाहिए यहाँ से आप सिंपली डाउनलोड कर सकते हैं। एक्सटेंडेड वाले में भी आप देख सकते हैं जो कि आप ट्रैक सेट कर सकते हैं और ढेर सारी चीज़ें एक्सटेंडेड वाले पे ऑप्शन मिल सकती है। नेक्स्ट जो फीचर है जहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं ढेर सारी म्यूजिक, वो तरीका है दोस्तों एक वेबसाइट ही है। तो सिंपली यहाँ पर अपने गूगल क्रोम पे ही रहेंगे आप, यहाँ पर देख रहे हैं म्यूजिक ये डाउनलोड हो चुकी है, यहाँ पर आप सभी को दिख रहा होगा। गूगल क्रोम पे ही रहना है और यहाँ पर आपको सर्च करके क्या करना है, फनी क्लिप साउंड, जो भी आपको जिस प्रकार की साउंड चाहिए इस प्रकार से साउंड लिख सकते हैं। फनी क्लिप साउंड जैसे ही आप सर्च करेंगे इसके बाद यहाँ पर 3 डॉट क्लिक करके यहाँ पर हटा देता हूँ इसे। इसके बाद यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा यहाँ पर वेबसाइट मिक्स किट, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा डाउनलोड फनी क्लिप साउंड इफेक्ट। तो सिंपली आप इस पर क्लिक कर देंगे। जैसे इस पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कुछ इस प्रकार के साउंड इफेक्ट, यहाँ पर ढेर सारे साउंड इफेक्ट वहाँ से अच्छे आपको जो यूट्यूब ऑडियो लाइब्रेरी से अच्छे यहाँ पर साउंड इफेक्ट देखने के लिए मिल रहे हैं, अच्छे साउंड इफेक्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो इस प्रकार से यहाँ से जो डाउनलोड करने के लिए सिंपली प्रोसेस है, यहाँ पर आपको जूम आउट करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको दिख जाएगा ये डाउनलोड बटन, आप सिंपली इस डाउनलोड बटन से आप यहाँ पर डाउनलोड बटन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको दिख रहा होगा गेट अनलिमिटेड, तो सिंपली गेट अनलिमिटेड पे क्लिक करके यहाँ पर आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। कुछ इसी तरीके से यहाँ पर देख रहे हैं ओपन हो चुका है। तो कुछ इसी तरीके से यहाँ पर आप जो है यहाँ से साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं और ढेर सारी वेबसाइट भी हैं, जैसा कि आप सभी को बता दें यहाँ पर मिक्स किट। इसके बाद यहाँ से आप ढेर सारी वेबसाइट पे जा सकते हैं, जैसे कि मीवियो कैप, यहाँ पर इस पे भी जा सकते हैं जो यूट्यूब फनी रिलेटेड साउंड इफेक्ट यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। तो यहाँ पर ढेर सारी वेबसाइट हैं जो कि आप गूगल क्रोम से भी डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हैं, आपको कोई भी स्ट्राइक नहीं आएगी।
तो कुछ इसी प्रकार से आप जो है अपने वीडियोज़ के लिए साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट करके बताइएगा। और हाँ दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जो प्रेस करिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो से इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।